अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों एवं साथियों। ये देखो वाल्वो एक्सीवेटर लोडिंग कर रही है। कमार्सो 320 शावल नो टिपर। ये दोस्तों रोड के ऊपर इस्तेमाल होती है। और ये टैंकर पानी वाला। दूसरा ये देखें एक्सीवेटर बाहर जा रही है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये हैवी मशीनरी है। ये बूम लोडर जेसीबी कंपनी का जा रहा है। ये देखें, ये जेसीबी कंपनी का हैवी लोड, हैवी वज़न उठाने वाले। और साथ में कमार्सो 320 का काम चेक करें। ये देखो, ये ब्रांड कंपनी है, ब्रांड है। कमार्सो कंपनी एक बहुत बड़ी ब्रांड है, उनका शावल चल रहा है। और साथ में वाल्वो बहुत बड़ी ब्रांड कंपनी है, जिसकी ये एक्सीवेटर आपको नज़र आती होगी। जितने मेरे दोस्त हैं, इनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक वक्तन फ़वक्तन पहुँचती रहे। प्यारे दोस्तों,
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जितने मेरे दोस्त हैं उनसे गुजारिश है मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार दो। इंशाल्लाह दूसरी बार नई वीडियो आएगी। अभी आप दोस्तों के लिए इतना काफ़ी है।